व्लॉग। तो आज हमारे पास मौजूद है होंडा CD70 2022 मॉडल और इसका हम साउंड टेस्ट करने वाले हैं। अभी हम इसका आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। तो जनाब ये था होंडा CD70 2022 मॉडल का साउंड टेस्ट। अभी हम आपको दिखाते हैं होंडा CD70 2021 मॉडल का साउंड टेस्ट। तो जनाब ये है होंडा CD70 2021 मॉडल और ये इसका साउंड टेस्ट। हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहें और आपको एंटरटेनमेंट प्रॉपर तरीके से मिलती रहे। तो ये थी आज की वीडियो। अपना और अपने कीर्तनों का ख्याल रखें।